इसलिए हमें छींक कभी नहीं रोकनी चाहिए। जब हमें छींक आती है, हम इस छींक को रोकने की कोशिश करें तो ये प्रेशर से छींक बाहर आती है, वो सारा प्रेशर वापस अंदर चला जाएगा। इस प्रेशर का सबसे पहला अटैक हमारे कानों पर होगा। हमारे कान के पर्दे फट सकते हैं, हम हमेशा के लिए बहरे भी हो सकते हैं और इस प्रेशर का असर हमारी आंखों पर भी पड़ता है। हमारी आंखों की नसें फट सकती हैं और सबसे डरावनी बात यह है कि ये दबाव हमारे गर्दन की नसें और दिमाग की नसों को भी फाड़ सकता है, उसे घायल कर सकता है। इसलिए कभी भी छींक को नहीं रोकना चाहिए।